मैं फिर से आ गया। और मेरे पेज को लाइक करना ना भूलें, पहले तो मेरे पेज को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, उसके बाद बेल की घंटी तो ज़रूर बजा देना। मैं आज आपके लिए लाया हूँ कुछ मुख्तलिफ आवाज़ें, ठीक है जी। तो अब मैं आपको सुनाना चाह रहा हूँ, और मेरी फेवरेट आवाज़ें वो मैंने जो अपने दिमाग में सेव कर ली हैं। गधा, डोंकी, उसके बाद है बदक, डक डक, उसके बाद मैकेनिकल अपना काम कर रहा था, उसकी जो मशीन होती है ना, यूँ आवाज़ क्यों आ रहा था उसका, बीच में खराब लकड़ी आ गई, और उसके बाद उसको काट रहा था। कैसी आवाज़ आ रही थी? ऐसी। मुझे खुद को हंसी आ रही है, ठीक है जी। उसके बाद सुबह सुबह जब उठा था ना, तो मुर्गे की आवाज़ सुन ली। उसके बाद मुर्गे की आवाज़ के बाद मैंने बकरी की आवाज़ सुनी। उसके बाद रात को सोने के टाइम पे मैंने क्या आवाज़ सुनी थी पता है? जब मैं गोरख गया था ना, हमारे यहाँ गोरख हिल स्टेशन है, जब मैं वहाँ पे गया था ना, तो मैंने एक अजीब सी आवाज़ सुनी थी जो रात को हमेशा डरावनी लगती है।